अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अरहम शब्बीर। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का पहला सवाल किया है फरीद खान साहब ने और वो लिखते हैं, डॉक्टर साहिब काइंडली टेल मी आई एम यूजिंग नेबिवोलोल 2.5 milligram once daily and alprazolam 0.25 milligram in a day, half in the morning and half in the evening. Now can I use Motilium 10 milligram? ये मोटेलियम में डोमपेरिडोन है। विद दीज मेडिसिन अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो फरीद खान साहब, आपका ये सवाल नामुकम्मल है। आपने ये नहीं बताया कि आप इन अद्वियात का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, यानी डॉक्टर ने आपको क्या डायग्नोज किया है। बज़ाहिर इन अद्वियात को देखकर ऐसा मालूम होता है कि आप एंजाइटी को कम करने के लिए इन अद्वियात का इस्तेमाल कर रहे हैं और शायद एंजाइटी की वजह से हार्ट पैल्पिटेशंस भी आपको फील होती हों, इसलिए डॉक्टर ने आपको अल्प्राजोलैम के साथ नेबिवोलोल भी प्रिस्क्राइब कर दी है। बहरहाल मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं डोमपेरिडोन के इस्तेमाल के बारे में कुछ जनरल मोटी मोटी बातें आपके साथ शेयर कर देता हूं। पहली बात तो यह कि अकेले डोमपेरिडोन के इस्तेमाल से भी हार्ट पैल्पिटेशंस का रिस्क मौजूद है। अगरचे ये रिस्क 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद में और ऐसे अफराद जो 30 मिलीग्राम पर डे की डोज से ज्यादा डोज का इस्तेमाल कर रहे हों, उनमें यह रिस्क ज्यादा है। लेकिन अगर आपकी उम्र 60 साल से ज्यादा नहीं भी है, इसके बावजूद एंजाइटी की वजह से आपको हार्ट पैल्पिटेशंस का मसला रहता है, तो डोमपेरिडोन के इस्तेमाल में एहतियात करें, क्योंकि इससे इन पैल्पिटेशंस का रिस्क बढ़ सकता है। दूसरी बात यह कि अल्प्राजोलैम के इस्तेमाल से गनूदगी तारी होती है। इसी तरह डोमपेरिडोन के इस्तेमाल से भी गनूदगी तारी हो सकती है। अगरचे अकेले डोमपेरिडोन के इस्तेमाल से गनूदगी का तारी होना अनकॉमन है। अनकॉमन से मुराद यह है कि 100 में से एक फर्द या इससे भी कम। लेकिन अगर अल्प्राजोलैम के साथ डोमपेरिडोन का इकट्ठे इस्तेमाल कराया जाए तो गनूदगी की शिद्दत में इजाफा हो सकता है। इसलिए इस बारे में मजीद एहतियात करने की जरूरत है। इसके अलावा जनरली भी डोमपेरिडोन का इस्तेमाल उन अफराद को नहीं करना चाहिए जो कि दिल के किसी मर्ज में मुब्तला हैं। मिसाल के तौर पर उनके ईसीजी में कोई प्रॉब्लम है, या वो हार्ट फेलियर के पेशेंट्स हैं, या उनके दिल की धड़कन बेकाबू या बेरब्त हो जाती है। तो ऐसे अफराद को चाहिए कि डोमपेरिडोन के इस्तेमाल में बहुत ज्यादा एहतियात करें, क्योंकि डोमपेरिडोन के इस्तेमाल से ये दिल की धड़कन बेरब्त हो सकती है। इसलिए मेरा मशवरा यही है कि अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के मशवरे से ही इन अद्वियात के साथ जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी अल्प्राजोलैम और नेबिवोलोल, और उनकी जेर निगरानी ही डोमपेरिडोन का इस्तेमाल करें। अगला सवाल किया है मिन्हा खान साहिबा ने और वो लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम डॉक, मेरी बेटी को 2 वीक से बहुत खांसी है, बहुत ज्यादा। मैं उसे एंटीबायोटिक्स दे रही हूं, क्लैरिसिड दे रही हूं। ये क्लैरिसिड में क्लैरिथ्रोमाइसिन है, क्या ये बेहतर है? तो मिन्हा खान साहिबा, आपका सवाल भी नामुकम्मल है, इसलिए कि आपने ये नहीं बताया कि आपकी बेटी की एज क्या है। आपने ये नहीं बताया कि ये क्लैरिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल आप खुद से करवा रही हैं या किसी डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब की है। क्योंकि क्लैरिथ्रोमाइसिन के या किसी भी एंटीबायोटिक के प्रिस्क्राइब करने से पहले इस बात का तयन जरूरी है कि क्या बच्ची की चेस्ट क्लियर है, क्या उसका गला पका हुआ तो नहीं है, और इन मालूमात का होना भी जरूरी है कि क्या बच्ची को खांसी के साथ बुखार तो नहीं है, अगर है तो किस शिद्दत का बुखार है और कितने अरसे से बुखार है, और खांसी की नोयत क्या है, क्या वो खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है। तो आपने अपने सवाल में ये तफसीलात बयान नहीं की हैं। तो मेरी सब देखने वाले हजरात से गुजारिश है कि जब भी आप कोई सवाल मुझ तक पहुंचाना चाहें तो अपने सवाल में सारी तफसीलात जो है वो मेंशन किया करें। इन सवालात का जानना इसलिए जरूरी था क्योंकि ये मालूम किया जा सके कि ये खांसी वायरल है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से है। क्योंकि अगर किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से खांसी है तो फिर कोई भी एंटीबायोटिक, जैसा कि आप क्लैरिथ्रोमाइसिन इस्तेमाल कर रही हैं, ये कारामद साबित नहीं होगी। एंटीबायोटिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन में ही कारामद साबित होती हैं। तो अगर बच्ची को बुखार है तो उसके लिए पैरासिटामोल का सिरप या आइबुप्रोफेन का सिरप भी इस्तेमाल करवाया जा सकता है। और हर खांसी के लिए भी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल नहीं किया जाता। कफ सिरप्स भी मार्केट में अवेलेबल है। इसके अलावा कुछ एलर्जी के सिरप्स भी मार्केट में अवेलेबल हैं, जिनके इस्तेमाल से काफी इंप्रूवमेंट आ जाती है। इसलिए मेरा मशवरा आपको यही है कि एंटीबायोटिक का इस्तेमाल
किसी चाइल्ड स्पेशलिस्ट के मशवरे से और उसके जेरे निगरानी ही अपनी बच्ची को करवाएं। और डॉक्टर हजरात से भी यही गुजारिश है कि एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल में, खासकर बच्चों में एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल में कुछ रैशनलाइजेशन लेके आए, क्योंकि बिला जरूरत एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल से हमारे मुल्क में रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ रही है। तो आप अगर अपने कुछ मजीद सवालात मुझ तक पहुंचाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट्स कीजिए। मजीद तिब्बी, तहकीकी और मुस्तरद मालूमात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। थैंक यू वेरी मच।